हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। आशा करता हूँ सभी मज़े में होंगे। तो आप देख सकते हो अभी स्क्रीन में मेरा धरनी कार्ड आ गया है। तो आज मैं इसकी अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें। तो मैं भी स्टार्ट करता हूँ इसको। तो यहाँ पे लिखा हुआ है प्राइवेट एंड कॉन्फिडेंशियल एंड पीछे का आप देख सकते हो व्यू दैनिक फ्रीडम कार्ड लिखा हुआ है। चलिए मैं इसको स्टार्ट करता हूँ। ओपन करने के बाद कुछ ऐसा आ रहा है, देखो मैं आपको बताऊँ, कुछ इस प्रकार का कार्ड आया है। तो मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। तो इसके कुछ सामने की ओर कुछ हिंदी में लिखा हुआ है। तो मैं आपको एक बार इसको भी देखा, उसमें कुछ नहीं है। और तो मैं आपको दिखाता हूँ। तो इसमें मतलब ऑप्शन आ रहा है कि पहले आपकी किस्त आएगी एक नेक्स्ट डे, फिर एक 30 दिन बाद में, एक 60 दिन बाद में। और इसमें जो है आपको दिख रहा है आपके सामने सब कुछ। और इसके रियर में देख सकते हो और इंग्लिश में वो लिखा हुआ ओनली। और इसके नीचे का आप देख सकते हो ये धनी का कार्ड चिपक के आया है। तो मैं इसको उतारता हूँ मैं। तो आप देख सकते हो मैंने इसको अलग कर लिया है। कुछ इस प्रकार का आता है धनी का कार्ड है।